अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हया फ़ातिमा। कैसे हैं आप सब लोग और कैसी गुज़री ईद। आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे फ़िज़ियोलॉजी का, जो कि हमारे पास है हार्ट साउंड्स, मतलब कितनी हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस होती है ड्यूरिंग कार्डिक साइकिल्स। इसके अलावा सेगमेंट्स कौन कौन से प्रेजेंट होते हैं, वेव्स कौन कौन सी प्रेजेंट होती हैं हार्ट साइकिल्स के दौरान ड्यूरिंग हार्ट बीट, जब हार्ट पंप करता है तो उस साइकिल के दौरान कौन कौन सी सेगमेंट्स, वेव्स, हार्ट साउंड्स, आज उसके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। ठीक हो गया, तो हम स्टार्ट करते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले हमारे पास हार्ट साउंड्स आ जाती हैं, जिसके अंदर हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड होती है, सेकंड हार्ट साउंड होती है, थर्ड हार्ट साउंड होती है, फोर्थ हार्ट साउंड होती है। हमने लास्ट टाइम में एक कार्डिक साइकिल पढ़ा था। कार्डिक साइकिल हमने पूरा एक साइकिल पढ़ा था, जिसके अंदर पूरा एक स्टेप होता है। पहले सिस्टोल कंडीशन आती है, आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन आती है, आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन के बाद हमारे पास इजेक्शन पीरियड आता है। मतलब ये हमने पूरा कंप्लीट साइकिल पढ़ा था। हमने आज जो हार्ट साउंड्स और वेव्स पढ़नी है, लाइक हमारे पास जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेगमेंट्स हमारे पास प्रेजेंट होते हैं, तो हम उसी कार्डिक साइकिल को रिलेट करते हुए पढ़ेंगे, ताकि हम इजीली उसको अंडरस्टैंड कर सकें और हमारा ये वाला टॉपिक भी कवर हो सके। तो हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ 4 टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। फर्स्ट हार्ट साउंड होती है, सेकेंड हार्ट साउंड होती है, थर्ड हार्ट साउंड होती है, फोर्थ। अब ये जो हार्ट साउंड जब हम लिसन करते हैं ना, तो डिफरेंट टाइप्स की होती है। कोई बहुत ज़्यादा शार्प होती है, कोई ब्रिटलिंग साउंड प्रोड्यूस होती है। तो इसको हम किसके थ्रू चेक कर सकते हैं? इसको हम स्टेथोस्कोप के थ्रू चेक कर सकते हैं। ठीक हो गया ना। इसके अलावा हमारे पास कुछ वेव्स प्रेजेंट होती हैं, सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। अब ना जो हमारी फिजियोलॉजी की बुक है ना, उसके अंदर जो हमारे पास टॉपिक है ना, वो हमारे पास आ जाता है इंट्रा आर्टीरियल प्रेशर कर्व। यानी कि जब हमारे एट्रियम वाले पोर्शन के ऊपर हमने हार्ट के स्ट्रक्चर्स पढ़े थे ना, उसके अंदर जब एट्रियम की बात हो रही होगी ना, तब हमारे पास जो कर्व प्रोड्यूस होगी ना, उसके अंदर हमारे पास कुछ वेव्स आ जाएंगी। और इसी तरह हमारे पास नेक्स्ट हमारे पास इंट्रावेंट्रिकुलर, इसके अंदर हमारे पास सेगमेंट्स आ जाते हैं। तो ये हमारे पास इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर है। अब अगर हम देखें तो हमारे पास 2 टाइप्स ऑफ वेव्स होती हैं, कुछ पॉजिटिव वेव्स होती हैं, कुछ नेगेटिव वेव्स होती हैं, जिसके अंदर हमारे पास एक्स वेव, वी वेव और टी वेव, वाई वेव, ये हमारे पास पॉजिटिव वेव्स होती हैं। इसी तरह हमारे पास कुछ नेगेटिव वेव्स होती हैं, जिसके अंदर हमारे पास कौन कौन सी आ जाती है? ए वेव आ जाती है, सी वेव आ जाती है, वी वेव आ जाती है। तो ये हमारे पास ना डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेव्स होती हैं, जो कि हमारे पास डिफरेंट स्टेजेस के अंदर ड्यूरिंग साइकिल, हार्ट साइकिल प्रेजेंट होती है। ठीक हो गया ना। तो हम देखेंगे उन्हीं स्टेजेस को पीछे से आके चेक करेंगे, तो देखेंगे कहाँ पे कौन कौन सी वेव कहाँ प्रेजेंट होती है। ठीक हो गया ना। इसी तरह हमारे पास सेगमेंट्स होते हैं। फर्स्ट स्टेज हो गई, लाइक हमारे जो फर्स्ट स्टेज होती है ना, वो हमारे पास आर्टीरियल सिस्टोल स्टेज होती है। ठीक हो गया ना। तो वहाँ पे ए बी सेगमेंट प्रेजेंट होगा। ठीक हो गया। ए बी सेगमेंट्स, आगे बी सी सेगमेंट्स होता है, फिर सी डी होता है, सी डी के बाद डी ई होता है। ठीक हो गया। ये इस तरह हमारे पास सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, ई एफ, इस तरह ये भी साइकिल कंटिन्यू रहता है। ये पूरा साइकिल, ये एक हार्ट साइकिल ही हो गया। ठीक हो गया ना। तो ये हमारे पास क्या है? एक हार्ट साइकिल है। ए से बी, बी से सी से डी से ई से एफ। ठीक हो गया। ये हमारे पास एक कार्डिक साइकिल है। हम जो हमारे पास लास्ट ईयर हमने वीडियो पढ़ी थी लास्ट टाइम, तो उसी को देखते हुए हम इस वेव्स और सेगमेंट्स को आज स्टडी करेंगे, और उसी के अंदर हम हार्ट साउंड्स को भी देखेंगे कि कौन सी स्टेज के दौरान कौन सी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक हो गया। ये हमारे पास हार्ट साइकिल था। अब हार्ट साइकिल में आर्टीरियल सिस्टोल में क्या हो रहा है, ड्यूरिंग इस कंडीशन क्या हो रहा है, आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन के दौरान क्या हो रहा है, इजेक्शन पीरियड, ये सारा हमने डिटेल स्टडी कर लिया। अगर किसी को इस बारे में नहीं पता तो प्रीवियस वीडियो को पढ़े, वॉच करें, तो इजीली अंडरस्टैंड हो सकेगा। देन वेव्स एंड सेगमेंट्स को अंडरस्टैंड कर सकेगा। तो अब ना हमने सिर्फ ये देखना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल, लाइक ये फर्स्ट स्टेज है ना हार्ट साइकिल, कार्डिक साइकिल की, तो इस ड्यूरिंग इस कंडीशन कौन कौन सी वेव्स प्रेजेंट हैं, कौन कौन से सेगमेंट्स प्रेजेंट हैं। तो हमारे पास आर्टीरियल सिस्टोल है ना, आर्टीरियल सिस्टोल में हमारे पास सबसे पहले हम सेगमेंट्स को देख लेते हैं, लाइक हम इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर कर्व को देख लेते हैं। ठीक हो गया। तो आर्टीरियल सिस्टोल में ए बी सेगमेंट्स, फिर इधर बी सी सेगमेंट्स, इधर सी डी सेगमेंट्स, इधर डी ई सेगमेंट्स, इधर ई एफ सेगमेंट्स। ये वाइवा क्वेश्चन, जब फिजियोलॉजी का वाइवा होता है उस दौरान ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड कहाँ प्रोड्यूस होती है, ए बी सेगमेंट्स क्या होते हैं, बी सी सेगमेंट्स किस जगह को कौन सी कंडीशन के दौरान प्रेजेंट होता है, वेव्स कौन कौन सी प्रेजेंट है, आइसोमेट्रिक कंडीशन कंट्रक्शन क्या होती है, इजेक्शन पीरियड क्या होता है। तो वाइवा टिप्स के लिए भी आप ये लेक्चर है आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। तो वाइवा टिप्स को भी साथ साथ लेके चला करें। ये हमारे पास रैपिड एंड स्लो पीरियड, इस दौरान हम देख लें यहाँ पे ई एफ है ना हमारे पास, ये हमारे पास ई एफ है, तो यहाँ पे फिर हमारे पास क्या आ जाएगा? एफ डी सेगमेंट्स। ठीक हो गया। ई एफ और एफ जी, एफ जी सेगमेंट्स आएगा। इसी तरह हमारे पास ये सेगमेंट्स जो है साइकिल कंटिन्यू रहेगा। अब हमने सेगमेंट्स पढ़ लिए कि सेगमेंट्स हमारे पास क्या होते हैं। अब कौन कौन सी वेव्स किस दौरान, कौन कौन से पीरियड में, कौन कौन सी स्टेज में प्रेजेंट होती है, अब हम उनको देखेंगे। ठीक हो गया ना।
तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास आर्टीरियल सिस्टोल थी। आर्टीरियल सिस्टोल के दौरान हमारे पास कौन कौन सी वेव प्रेजेंट होती है, तो इस दौरान हमारे पास फर्स्ट पॉजिटिव वेव प्रेजेंट होगी, ठीक हो गया ना। तो अब हमारे पास फर्स्ट पॉजिटिव वेव कौन सी थी हमने भी पढ़ा है, कुछ हमारे पास पॉजिटिव वेव्स होंगी, कुछ हमारे पास नेगेटिव वेव्स होंगी। तो जो हमारे पास आर्टीरियल सिस्टोल है, इस दौरान हमारे पास फर्स्ट पॉजिटिव वेव प्रेजेंट होगी। फर्स्ट पॉजिटिव वेव हमारे पास कौन सी है, एक्स पॉजिटिव वेव आ जाती है, ठीक हो गया ना, एक्स वेव आ जाएगी हमारे पास, जो कि फर्स्ट पॉजिटिव वेव है हमारे पास। इसी तरह हमारे पास आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन है। आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन के दौरान हमारे पास सेकंड पॉजिटिव वेव प्रेजेंट होगी। अब ये नहीं है कि यहाँ पे फर्स्ट पॉजिटिव है तो यहाँ पे सेकंड, तो यहाँ पे थर्ड, ऐसा नहीं है। बाई चांस पेयर अक्सर आ जाते हैं, अदरवाइज जो हमारे पास वेव्स होती हैं वो स्पेसिफिक होती हैं, जो कि स्पेसिफिक कंडीशन के दौरान प्रेजेंट होती है, ठीक हो गया। यहाँ पे हमारे पास सेकंड पॉजिटिव वेव प्रेजेंट होती है, ठीक हो गया, जो कि हमारे पास कौन सी है, सी वेव, ठीक हो गया। तो इस तरह हमारे पास हमारे पास इजेक्शन पीरियड आ जाता है। नेक्स्ट इजेक्शन पीरियड में हमारे पास सेकंड नेगेटिव वेव प्रेजेंट होगी। इस तरह हमारे पास नेक्स्ट प्रोडायस्टोल आ जाता है। प्रोडायस्टोल में हमारे पास क्या आ जाता है, प्रोडायस्टोल में हमारे पास फर्स्ट पॉजिटिव वेव आ जाती है। तो फर्स्ट पॉजिटिव वेव कौन सी थी, वही एक्स वेव आ जाती है, ठीक हो गया। इस जो हमारे पास आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन थी, आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन में हमारे पास सेकंड पॉजिटिव वेव थी। तो इसी तरह आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन में हमारे पास कौन सी आ जाएगी, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों प्रेजेंट होती है। पॉजिटिव हमारे पास वी वेव प्रेजेंट होती है और नेगेटिव जो हमारे पास होती है वो हमारे पास एक्स वेव होती है। आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन के बाद जब रिलैक्स हो गए हैं, वॉल क्लोज हो गए हैं, रैपिड एंड स्लो फीलिंग स्टेज आती है, जिस दौरान हमारे पास नेगेटिव वेव प्रेजेंट होती है। तो ये हमारे पास साइकिल जो होते हैं ना, ऐसे कंटिन्यू रहते हैं, जिसके अंदर हमारे पास, अब देखिए इस साइकिल के अंदर हमें स्टेजेस का पता चल गया, कार्डिक साइकिल क्या होता है उसका पता चल गया, लाइक हमें सेगमेंट्स पता चल गए हैं। अगर हम सेगमेंट्स को सेकंड नेम दिए तो हमारे पास इंट्रा वेंट्रिकुलर प्रेशर कर्व का हमें पता चल गया है। हमें इंट्रा आर्टीरियल प्रेशर कर्व का पता चल गया। इंट्रा आर्टीरियल प्रेशर कर्व आर आल्सो नाउन एज वेव्स, ठीक हो गया ना, उसी का ही सेकंड नेम है ये हमारे पास। बाकी हमने हार्ड साउंड्स को भी देखा, तो वो हम रैंडम देखेंगे। हार्ड साउंड्स की डिटेल कितनी ड्यूरेशन की होती है, शार्प होती है, किस टाइप की साउंड प्रोड्यूस होती है, हम उसको कैसे लिसन कर सकते हैं, वो हम सारा नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल सिर्फ हम इतना देखेंगे कि किस स्टेज के दौरान कौन सी हार्ड साउंड प्रेजेंट होती है। तो अगर हम देखें ना, तो आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन से इजेक्शन पीरियड के दौरान जो हार्ड साउंड प्रोड्यूस होती है वो हमारे पास फर्स्ट हार्ड साउंड प्रोड्यूस होगी, ठीक हो गया ना, फर्स्ट हार्ड साउंड। इसी तरह हमारे पास इजेक्शन पीरियड से प्रोडायस्टोल होता है, प्रोडायस्टोल से आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन तक हमारे पास सेकेंड हार्ड साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक हो गया। इसी तरह आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन, रैपिड स्लो फीलिंग, तो यहाँ पे आके हमारे पास थर्ड हार्ड साउंड प्रोड्यूस होती है। ये हमने कैसे इसको सुन सकते हैं, इसकी टाइप्स कौन सी होती है, कितनी ड्यूरेशन होती है, प्रेशर कितना होता है, वो सारा हम नेक्स्ट वीडियो में हार्ड साउंड का कंप्लीट चैप्टर को स्टडी करेंगे। अभी तक के लिए ये अल्लाह हाफिज़।